क्या देख रहे हो भाई साहब? एक्टर हूँ एक्टर, और आने वाले कल का बहुत बड़ा सुपरस्टार, और बड़े बड़े सुपरस्टारों की छुट्टी कर दूंगा, छुट्टी। लो देखो, आप सब खामोश क्यों है? लेकिन अगर कोई भी शख्स मुजरिम साबित हुआ या जुल्म की पर्दापोशी करता हुआ पाया गया, नहीं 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 नहीं, कुछ मजा नहीं आया। ये देखो, सुल्तान आम इंसानों से मुख्तलिफ होता है। हमें अल्लाह के हुजूर में गिड़गिड़ाने की जरूरत नहीं। नहीं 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 नहीं, कुछ अलग होनी चाहिए। ये देखो, बोलो, बोलते क्यों नहीं? खामोश क्यों हो? और ऐसे घूर घूर के क्या देख रही हो? 10 साल से मुझे जानती हो, फिर भी तुम मेरे सवालों का जवाब नहीं दे रही हो। नहीं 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 नहीं, इसमें भी कुछ मजा नहीं आया। ये देखो, घबरा मत लाला, घबरा मत। भगवान के घर देर है, अंधेर नहीं। तू सोच रहा होगा लाला कि मैं कौन हूं? नहीं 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 नहीं, कुछ इसमें भी मजा नहीं आया। भाई साहब, एक्टर हो क्या? आपको का जोकर दिख रहा हूं? अरे नहीं नहीं नहीं, नाराज मत हो। मैं ये बोल रहा हूँ, कोई फिल्मों का भी डायलॉग सुना दो। कौन सी फिल्म का डायलॉग सुनना चाहते हैं आप? बोलिए। सुना दो। मेरे अपने में जो छेनू बोलता है श्याम को, वो सुना दो। तो लीजिए, सुनिए। श्याम, पिस्तौल मेरे पास भी है, लेकिन आज तेरी किस्मत अच्छी है कि इस वक्त मेरे पास नहीं। वाह वाह, बहुत बढ़िया बोला भाई। आप तो लगता है बहुत बड़े स्टार बनने वाले हो। हमारी तरफ से आपको बहुत गुड विशेष। हाँ, बहुत बहुत आदाब, सलाम, नमस्कार।